एवरीवन, माय नेम इज खुशी। आज मैं आपको सी उच्चारण संबंधित नियम बताने जा रही हूँ। यदि सी से पहले या पीछे ए, ओ, आर या यू वर्ण हो तो सी ध्वनियां क होती है। जैसे कैन, कैन मीन्स सकना। कैट, कैट मीन्स बिल्ली। कैज, कैज मीन्स पिंजरा। कॉट, कॉट मीन्स चारपाई। एक्ट, एक्ट मीन्स काम। कोबरा, कोबरा मीन्स गेहूं सांप। काउ, काउ मीन्स गाय। कुक्कू, कुक्कू मीन्स कोयल। कैप, कैप मीन्स टोपी। फोल्कन, फोल्कन मीन्स बाज। क्रो, क्रो मीन्स कौवा। कार, कार मीन्स कार। कट, कट मीन्स काटना। थैंक यू।